और लेग गार्ड, इंजन गार्ड इसका लग चुका है। तो आज है मेरा ब्लॉग का दूसरा दिन और फिर आज भी कल के जैसा ही जो भी हो रहा है वैसे आज फ़िलहाल जो पहुँचे हैं तो 2 बज चुका है और फ़िलहाल एक गाड़ी जा चुका है और एक गाड़ी जाने वाला है और एक गाड़ी का प्रोसेस मतलब एक और कस्टमर आया है जो ही गाड़ी के बारे में डिटेल ले रहा है। तो चलिए पहले यही सब का वीडियो को देख लेते हैं कि क्या क्या प्रोग्रेस में है क्या नहीं। तो लेफ्ट साइड में जो बैठा हुआ है वो लोग का गाड़ी परचेज हो चुका है, बस इन लोग का भी बिलिंग चालू है। और जो इधर बैठा हुआ है ये लोग का गाड़ी दिख चुका है लेकिन बस फाइनेंस के बारे में पता कर रहा है कि कितना डाउन पेमेंट देने में कितना खर्च आने वाला है। और आले बोला मतलब आयडिया से हाँ बस डिस्क का ड्रम बता, डिस्क का ड्रम बता। 1,01,837 रुपये पड़ेगा आपका ड्रम में। 1,06,189 रुपये पड़ेगा डिस्क में। 4,000 डिफरेंट मान लो। और सामान जो लगाते हैं 18,000 रुपये सामान आता है, सीरीज आता है। इसमें लेग गार्ड रहेगा, इंजन गार्ड रहेगा, सीट कवर रहेगा, ग्रिप रहेगा, ये आपका डिपेंड करता है अलग से। डाउन क्या रहेगा? कितना? जो गाड़ी परचेस कर चुका है उन लोग का लगभग कंप्लीट हो गया है पेपर, मुश्किल से 10 से 15 मिनट और बाकी है। फिलहाल 1-2 पेपर बन चुका है और 1-2 पेपर बनना बाकी है। जैसे वो जो अभी दिखाया जा रहा है ये सर्विस बुक है, इसी को लेकर के शोरूम वाला देगा लेकिन तुरंत में नहीं मिलेगा। 810 गाड़ी छोड़ेगा बिना नंबर। तो जो लोग गाड़ी परचेस कर लिया है उसका मतलब बिल भी रेडी होने वाला है, तो उसका फ़िलहाल अभी जा रहे गाड़ी देखने कि उसमें कितना कितना काम बचा हुआ है। मतलब नीचे जाके एक तो गाड़ी धुलता है और उसमें जितना भी एक्सेसरीज़ है वो सब फिट होता है। तो जो लोग गाड़ी परचेस कर लिया है वही है, ये ब्लू कलर में ले रहा है बेजी वाला। क्या सब लग गया? तो क्या क्या सामान था? ये सब खाली बचल है। लेगार्ड, इंजन गार्ड लग सीट कवर, ग्रिल कवर, मतलब सब सामान था ना? हाँ डिलीवरी दिखा, डिलीवरी हाँ वो भी चलेगा। यही है, इसका हैंड ग्रिप तो नहीं लगा है, वैसे ही लेग गार्ड, इंजन गार्ड इसका लग चुका है और इधर इसका सीट कवर और इसका हैंड ग्रिप ये सब है। वैसे गाड़ी वॉश किया? तो आज तारीख और 3 तारीख को टोटल अभी तक 5 गाड़ियाँ हैं, वैसे अभी 2:30 बज रहा है। और ये पेड वाला और 2 जनरल था और फिलहाल एक सर्विस के लिए आया है, तो उसको मिला के ऐड करके टोटल 6 हो जाएगा अभी तक, मतलब 2:30 बजे तक में। और इसका में अभी पॉलिश होगा और उसके बाद गाड़ी ऊपर जाएगा डिलीवरी वाले के। फोटो खींच के भेज रहा ये बात भी है नहीं, लेकिन ये फोटो में अच्छा आएगा क्योंकि उधर से रोशनी उल्टा पड़ रहा है ना, तो शायद ठीक से ना दिखे हुए। और इधर से सामने से सूरज पड़ रहा है तो इधर अच्छा फोटो आएगा, वो बोल रहा है।
लेकिन दाम देख के शायद मना कर दे क्योंकि दिखता दोनों सेम है ना। गाड़ी ऊपर आ गया है और फिर अभी इसको उधर मैट बिछा के उधर से उधर ही इसका फोटो खिंचाने में। बैठ के क्या देंगे, मतलब फोटो लिए तो है तो हाँ खड़ा रहोगे तो वही चीज़ तो अच्छा दिख लगता है ना। अब वीडियो में एक जगह रहेगा तो कैसे अच्छा लगेगा बताइए। थोड़ा तो होना चाहिए ना, इधर उधर भटकते रहे आगे पीछे। उधर तो हो ही गया, अब इधर इसके लिए जगह हो गया। और थोड़ा पोछा को भी हटा दीजिए नहीं तो वो आएगा। इधर से भी, इधर भी खींच रहा है। और अब इस गाड़ी को पूरा एक तरह से पूरा डिलीवरी कंप्लीट हो गया। बस लास्ट में इसका पेपर देख के इसमें गाड़ी में क्या क्या फंक्शन है वो सबको बता के इसको छोड़ दिया जाएगा। पहले से 1000 किलोमीटर और घर में गाड़ी खड़ा हो जाता है सर्विसिंग और उससे 6000। इन कस्टमर का गाड़ी छूट गया और फिलहाल ये लोग जाते जाते बहुत कचरा कर दिया। एक वो हेलमेट के लिए थोड़ा सा बहस हो गया था। तो एक गाड़ी तो मेरा आने से पहले चल गया था और एक गाड़ी अभी अभी गया है और एक गाड़ी कस्टमर अभी ले जाने का प्लान बना रहा है। वैसे कंफर्म कर रहा है घर से कि जाएगा या नहीं, तो देखते हैं जाने वाला है या फिर नहीं। क्या हो गया, ऐसे ही जा रहे हैं डॉक्यूमेंट चाहिए और डॉक्यूमेंट लाने जा रहे हैं। हमको लगा कि ऐसे चल जा रहेगा। चाहिए, कैश चाहिए। हाँ हालत तो बुरा है, नाश्ता पानी भी कर ही लीजिए। अच्छा ठीक। 500 का चाहिए। कौन सा? ब्लैक वाला बोलिए। हाँ तो यही चाहिए। अरे ई वाला कोई ले जाने वाला था ना, ई वाला कि रेड वाला? रेड ब्लैक, रेड ब्लैक। डिस्क में ही कोई खोज रहा। तो क्या करना है, बुक करना है कि नहीं? खाली बुक करना है आज। अब नीचे का काम काफ़ी हो गया। 2 गाड़ी जा चुका है, 1 गाड़ी जाने वाला है और 1 का बुकिंग हो गया। तो चलिए ऊपर कैफ़े जाके देखते हैं ऊपर कैफ़े में क्या क्या चल रहा है। पार्टी वार्टी दे रहेगा वैसे कैसे? ये भाई हमको नहीं आता। कितना लाए हैं? आधा किलो है। आधा किलो। चमड़ी है ये नहीं जो करने जो भी है 1 घंटा लगेगा। क्या कर रहे हो, हट बना आपको कह रहे हो। अरे करवा में ठीक, कौन सा खराब लगेगा? मटन से चिकन थोड़ी हो जाएगा, चिकन ही मत है। खराब कैसे बनेगा? अभी तो पहले नहीं बना। चेक करने आज का है, कुछ है का? अरे पता नहीं, हमको भी लग रहा था थोड़ा।
वैसे ऊपर कैफ़े में अभी अपना ही एक मतलब जो साथ में ही काम करता है स्टाफ यहाँ का बोल सकते हैं, फाइनेंसर है, तो वही मटन बना रहा था, उसी का वीडियो कर रहे थे। तो अब देखते हैं नीचे सर्विस में क्या चल रहा है या फिर मेन शोरूम में क्या चल रहा है। वैसे हमको नहीं लगता अभी कस्टमर होगा, तो जो भी था सब आ चुका है और नीचे का बस 1-2 सर्विस बढ़ा होगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। तो बैंक से लौटने के बाद देखे कि एक कस्टमर है और उसको स्कूटी पसंद आ रहा है, तो उसी का स्कूटी का जो फाइनेंस का है, मतलब कितना डाउन पेमेंट है, कितना EMI का, ये सब जानकारी दे रहा है। तो कुछ दूसरी ये स्कूटी लेना चाह रहा था, ग्राजिया क्या कर रहे हैं इसको? आपको चाबी दिया ना? कई जगह ऐसा है कि आपको मैनेज करने के लिए उतना मिल जाता है टाइम। जैसे अगर 5-3 तारीख तो अब 5 बज चुका है और अब यहाँ से निकलने का टाइम आ गया है। तो फ़िलहाल आज तक तो यही सब था, तो अब मिलते हैं कल जो सेम रूटीन रहेगा, क्योंकि हम आते ही 2 बजे से 5 बजे तक रहते हैं, तो उसी के बीच में जितना भी यहाँ पे घटना होता है बस उसी को दिखाने की कोशिश करते हैं। तो चलिए मिलते हैं कल।